हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू साइंटिफिक मैजिशियंस। आज आप लोगों के लिए एक और नया साइंस का एक्सपेरिमेंट में लेके आया हूं, जिसमें हम लोग कंबशन रिएक्शन के बारे में देखेंगे। जैसे ये लकड़ी की पेंसिल कंबशन में गई हुई है, जैसे ही इस बीकर में जाएगी ये कंबशन प्रिवेंट। पहले बीकर में कार्बन डाइऑक्साइड होने की वजह से ये जो स्टिक फ्लेमेबल थी वो कंबशन में थी। जैसे CO2 गैस की प्रेजेंस में आई, CO2 कंबशन को फेवर नहीं करता और ये स्टिक में जो फ्लेम थी वो बुझ गई। दूसरे बीकर में ऑक्सीजन गैस रिलीज होने की वजह से वापस से ये स्टिक रीइग्नाइट हो गई और तीसरे बीकर में मैंने हाइड्रोजन गैस पास करा के हाइड्रोजन गैस के बबल्स क्रिएट कर रखे थे। तो जैसी वो फ्लेम हाइड्रोजन गैस के बबल्स के पास आई कांटेक्ट में, तो एक पॉपअप साउंड क्रिएट हुई। For more such videos, like, share and subscribe this channel.